आज हम सब साइंस की दुनिया में कितना आगे आ चुके हैं। हम सब अर्थ से लाखों किलोमीटर दूर चांद तक पहुंच चुके हैं और मार्स तक जाने की प्लानिंग चल रही है और हमें हमारी टेक्नोलॉजी पर इतना भरोसा है कि एक दिन हम मार्स तक पहुंच जाएंगे। लेकिन क्या आपको पता है, हमारी धरती पर मौजूद बहुत सारी जगहों को आज तक हमने एक्सप्लोर नहीं किया है। जैसे ओशियंस का बहुत बड़ा हिस्सा आज तक हम इंसान एक्सप्लोर नहीं कर पाए हैं। उसी लिस्ट में शामिल अमेज़न रेन फॉरेस्ट है। जी हाँ, आज हम सब इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे अमेज़न रेन फॉरेस्ट के रहस्य के बारे में। ज़मीन पर मौजूद एक ऐसी जगह जिसका ज़्यादातर हिस्सा को आज भी एक्सप्लोर नहीं किया गया है।